अरे बाप रे। अरे तू तो डरू आई तो एकदम से पापा ससी आवाज आखिर सो भाई नहीं रे तो सही सही सो तो बताइए हम सो ही टंगिया बहाया तो एकदम से बहुराएगा आवाज नहीं देते तो बताइए और कछु आया नहीं कछुआया हम बेटा हमें परेशान करे सो चलो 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 कंपाउंडर मेरा आज पता नहीं कहाँ चला गया। चलो इधर देखो आप यही हो जाओ करे बाद लेटो अब देखो भाई मजा आएगा। अरे यार परेशान करे हो माफ पे दो मैडम अरे पता नहीं कहाँ से तो परेशान पीछे देखो। पता नहीं कहाँ से आप इधर आ जाइए लाओ कहाँ गए अरे डॉक्टर साहब हम कहाँ जानिए बहुत हमें परेशान कर रखा है यही आओ समझ यही आओ